तो दोस्तों हमें एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही है कि हम दोस्तों जो हमारी इनकमिंग कॉल है वो दोस्तों आती है एंड हमें सुनाई नहीं देती दोस्तों। ये बड़ा जो है कि एक यूनिक वो है दोस्तों क्वेश्चन। ये मैंने कई कई बार जो है कमेंट में देख लिया कि भाई जो हमारी इनकमिंग कॉल है वो दोस्तों आती है, हमें सुनाई नहीं देती, नहीं हमारा फ़ोन साइलेंट रहता है, नहीं दोस्तों वाइब्रेट पर रहता है एंड रिंगटोन भी हमारे मोबाइल फ़ोन में सेट है। तो दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो, कंप्लीट मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार हैं सब्सक्राइब कर लो, कोई भी सवाल है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। एंड दोस्तों हम कंप्लीट आपको इस वीडियो में समझाने वाले हैं कि जो इनकमिंग कॉल की साउंड प्रॉब्लम है वो किस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। तो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। चलते हैं मोबाइल की दोस्तों स्क्रीन पर। प्रॉब्लम आ रही है जो हमारी इनकमिंग कॉल है उनकी दोस्तों हमें जो है कि बिल्कुल भी आवाज़ सुनाई नहीं देती। हमारा दोस्तों जो मोबाइल फ़ोन है वो साइलेंट भी नहीं होता, फिर भी दोस्तों हमें जो है कि यहाँ पर जो अपनी यानी कि इनकमिंग कॉल की साउंड जो है कि सुनाई नहीं देती। तो क्या प्रॉब्लम है, किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो, लेट्स स्टार्ट दिस। सेटिंग पर आना है दोस्तों। सबसे पहले आपको सेटिंग पर आने के बाद दोस्तों आपको जो है कि नीचे की ओर आ जाना है। तो नीचे की ओर आ जाने के बाद दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन मिल रहा है ऐप्स के ऊपर, साउंड एंड वाइब्रेशन, जहाँ से दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन में रिंगटोन सेट करते हो, वहाँ पर आ जाना है। आने के बाद दोस्तों आपको जो है कि सबसे पहले देख लेना है कि हमारी जो वॉल्यूम्स की हैं इनको दोस्तों आपको जो है कि फुल कर लेना होगा। मैं इनको फुल कर लेता हूँ एंड उसके बाद दोस्तों आपको जो है कि यहाँ जो यानी कि ये वाइब्रेट कॉल है इसको दोस्तों आपको जो है कि नेवर वाइब्रेट पर क्लिक कर लेना है सबसे ऊपर यहाँ पर। यदि ऑलवेज वाइब्रेट पर है तो दोस्तों आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो कॉल आने पर वाइब्रेट होगा। ऐसा नहीं करना है आपको, यहाँ आपको नेवर वाइब्रेट पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको जो है कि नीचे की ओर आ जाना है। तो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, यहाँ पर आपके जो मोबाइल फ़ोन है उसमें दोस्तों रिंगटोन्स भी सेट होनी चाहिए। कभी दोस्तों आपकी जो है कि रिंगटोन्स कोई सेट ही ना हो, इस तरीके से भी दोस्तों आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ दोस्तों हमें एक ऑप्शन मिल रहा है डू नॉट डिस्टर्ब। यहाँ दोस्तों एक टॉगल बटन है, ये जो हमारा ऑफ यानी कि ऑन है। तो ये दोस्तों क्या है, इससे दोस्तों आपका जो है कि जो मोबाइल फ़ोन है वो आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा, ना ही उसमें कोई नोटिफिकेशन आएगा, ना ही दोस्तों उसमें जो है कि कोई साउंड वगैरह आपको जो है कि देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है ये हम जो है कि इसको तब यूज़ करते हैं दोस्तों जब हम मीटिंग वगैरह में बैठे रहते हैं या फिर कहीं और बिजी लोगों के साथ बैठे रहते हैं, जहाँ पर हमें जो है कि अपने मोबाइल फ़ोन को बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना होता। तो दोस्तों उस दौरान हम जो है कि डू नॉट डिस्टर्ब का यूज़ करते हैं। तो दोस्तों मैंने जो है कि इसको कर रखा है। जैसे मैं इसको जो है कि ऑफ़ करूँगा यहाँ से, तो दोस्तों जो हमारी प्रॉब्लम प्रॉब्लम है वो दोस्तों 99.9% जो है कि सॉल्व हो जाएगी। अब हमारे जो मोबाइल फ़ोन है दोस्तों उसमें जो है कि हमें कंप्लीट यहाँ पर जो यानी कि जो साउंड है वो देखने को मिलेगा। आपको जो अपनी कीज़ की साउंड है दोस्तों उनको भी फुल कर लेना है एंड दोस्तों आप पाओगे कि आपकी जो इनकमिंग कॉल की जो साउंड है वो दोस्तों कंप्लीट प्रॉपर तरीके से वर्क करेंगे। तो दोस्तों आई होप आपको जो है कि हमारी छोटी सी वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, कोई भी सवाल है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय दोस्तों।